दोस्तों अगर कार के व्हील से किसी भी तरह का नॉइज़ आ रहा है तो कैसे चेक करें कि उसका बेयरिंग ख़राब हो गया है। आइए तरीका बताता हूँ आपको। तो सबसे पहले जो है गाड़ी को जैक पे उठा लेना है ताकि टायर हमारा जो है नीचे से फ्री हो जाए। तो मैं इसके नीचे जैक लगा के इसको उठा देता हूँ पहले। तो अभी ये टायर जो है नीचे से फ्री हो गया है। अब आपको क्या करना है, एक हाथ से जो है इसका अंदर इसका जो सॉकअप है इसको पकड़ना है और दूसरे हाथ से टायर को जो है जोर से घुमाना है। तो ये देखो इसके अंदर साइड का जो सॉकअप है इसमें आपको वाइब्रेशन फील होगा। ये देखो। और दूसरा तरीका है इसको चेक करने का, टायर को जो है ऊपर नीचे इस तरह से पकड़ लेना है एंड इसको हिलाना है इस तरह से। तो ये देखो इसमें प्ले नहीं होना चाहिए। अगर